Hello students, welcome to your English language class. I hope all of you are doing great. Today we will be reading the first half of the chapter 4 of the literature book. The title of the chapter is The Treasure Seekers Part 1. Now it's an extract which has been taken from the novel The Story of the Treasure Seekers, and this novel has been written by E. Nesbitt. Okay, let me just give you an overview of the story. The story revolves around the Bastable family who lives in their ancestral home in the Lewisham Road, London. The family comprises of 6 children and their father. There is no mention of their mother in the story. Earlier, the family was quite rich, but somehow it lost all the money, and now the children are eager to find some hidden treasure to become rich quickly once again. ओके तो बेटा ये स्टोरी है बैस्टेबल फैमिली के बारे में. बैस्टेबल इज़ देयर सरनेम, लाइक यू हैव अहलावत एंड छिल्लर एंड सो ऑन. लाइकवाइज इट्स देयर सरनेम. सो इट्स द स्टोरी इज़ अबाउट बैस्टेबल फैमिली, एंड इन दिस फैमिली देर आर 6 चिल्ड्रन. डोरा द एल्डेस्ट सिस्टर, देन यू हैव ऑसवर्ल्ड, डिक्की, Alice and Noel are twins, and the youngest family member is Horace Octavius. Okay, so these are the 6 children, and they live with their father in their ancestral home. Now let us start reading the story. There are some things I must tell before I begin to tell about the treasure seeking. Now treasure seeking, you know, looking out for treasure. जो हम खजाना खोजते हैं उसको ट्रेजर सीकिंग कहते हैं. बिकॉज आई हैव रेड बुक्स माई सेल्फ एंड आई नो हाउ बीस्टली इट इज़ व्हेन अ स्टोरी बिगिंस विद अलास, सेड हिल्डेगार्ड विद अ डीप साई, वी मस्ट लुक आर लास्ट इन दिस एंसेस्ट्रल होम. नाउ हियर द ऑथर इज सेइंग कि जैसे अगर कोई स्टोरी ऐसे स्टार्ट होगी, अलास वी मस्ट लुक आर लास्ट इन दिस एंसेस्ट्रल होम, सेड हिल्डेगार्ड. हिल्डेगार्ड कोई कैरेक्टर है, और अगर ये स्टोरी ऐसे स्टार्ट होती कि वो बहुत उदास है एंड ही सेइंग दैट दिस इज़ द लास्ट टाइम वी आर लुकिंग एट आवर एंसेस्ट्रल होम, एंड देन समवन एल्स सेज समथिंग एंड यू डोंट नो फॉर पेजेस एंड पेजेस वेयर द होम इज़ और हु हिल्डेगार्ड इज़ और एनीथिंग अबाउट इट. मतलब ये स्टोरी बहुत बोरिंग होती अगर उसमें आपको पता ही नहीं चलता कि व्हाट्स गोइंग ऑन, एंड यू कीप ऑन रीडिंग फॉर like pages and pages and still you don't know where the home is or who Hildegard is. So this story is quite different and it's very interesting. Our ancestral home is in Lewisham Road. It's a place in London, and the Bastable family lives there. We are the Bastables, that's their surname. Now there are 6 of us besides father. Dora is the eldest, then Oswald, and then Dickie. Alice and Noel are twins. They are 10, means they are 10 years of age. And Horace Octavius is my youngest brother. Now it is one of us who tells this story. Now in ye jo 6 children hain, unme se ek bachcha jo hai ye story wo narrate kar raha hai. But we still don't know who's narrating this story out of all those 6 children. But I shall not tell you who. Only at the very end perhaps I will. He doesn't want to disclose his identity, and he wants us to wait till the end to know who's actually narrating this story out of those 6 children. Now, it was Oswald who first thought of looking for treasure. Oswald often thinks of very interesting things. Now, सबसे पहले ये treasure seeking का जो idea था, ये किसके दिमाग में आता है? Oswald के. Now, Oswald जो है, बहुत ही interesting चीजें सोचता रहता है. And he did not keep it to himself, as some boys would have done, but told the others and said, I'll tell you what, we must go and seek for treasure. It is always what you do to restore the fallen fortunes of your house. अब वो उन बच्चों में से नहीं है, उन boys में से नहीं है, जो अपने जो भी दिमाग में उनके चल रहा है, whatever they are thinking, they'll keep to themselves. वो share कर लेता था अपने thoughts. He used to share his thoughts with others without even caring that what they'll think about him. So he was very open-minded boy.
नाउ ही इज सेइंग दैट वी मस्ट गो एंड सीक फॉर ट्रेजर, हमें कोई खजाना ढूंढना चाहिए. इट इज ऑलवेज वॉट यू डू टू रिस्टोर द फॉलन फॉर्च्यून्स ऑफ योर हाउस. फॉलन फॉर्च्यून्स मीन्स द गुड टाइम्स दैट आर नो मोर. मतलब पहले जो उनकी बहुत एक अच्छी लैविश लाइफ जो जी रहे थे, नाउ दे आर नॉट बीइंग एबल टू लिव लाइक दैट, सो ही वांट्स टू गेट बैक दैट टाइम. सो डोरा सेड इट वाज ऑल वेरी वेल, शी ऑफन सेज दैट. डोरा कहती हाँ ये ठीक है, और वो हमेशा ऐसे ही कहती, वो अप्रिशिएट करती है हमेशा दूसरों को. शी वॉज ट्राइंग टू मेंड अ लार्ज होल इन वन ऑफ नोएल्स स्टॉकिंग्स. स्टॉकिंग्स क्या होती है? इट्स काइंड ऑफ अ यू कैन से सॉक्स, एक लॉन्ग सॉक्स जो होती है. सो इट्स टू कवर द कवर योर लेग, ओके, इन टाइम्स ऑफ विंटर्स. नाउ शी वॉज ट्राइंग टू मेंड अ लार्ज होल. उस स्टॉकिंग में एक बड़ा सा छेद था जिसको वो मेंड कर रही थी, उसको ठीक कर रही थी बाई यूजिंग नीडल एंड थ्रेड. नाउ डोरा इज द ओनली वन अमंग अस हु एवर ट्राइज टू मेंड एनीथिंग. बींग द एल्डेस्ट सिस्टर, शी इज द ओनली वन हु ट्राइज टू मेंड एनीथिंग. जब भी कोई चीज़ टूट जाती थी या फट जाती थी तो वो उसको ठीक करती थी. मेंड करना, रिपेयर करना, किसी चीज़ को ठीक करना. नाउ एलिस ट्राइज टू मेक थिंग्स समटाइम्स. और एलिस जो है वो कुछ नई नई चीज़ें बनाने की कोशिश करती थी. नाउ फादर डज नॉट लाइक अस टू आस्क फॉर न्यू थिंग्स. और फादर को पसंद नहीं था कि हम नई चीज़ें उनसे मांगें या कहें कि हमारे लिए नए टॉयज़ या नए कपड़े खरीद के लाओ, तो हम वो पुराने ही अपने जो भी टूट जाते थे या ख़राब हो जाते थे उनको ठीक कर लेते थे. दैट वॉज वन वे वी हैड ऑफ नोइंग दैट द फॉर्च्यून्स ऑफ द हाउस ऑफ बास्टेबल वर रियली फॉलन. और जब पापा मना करते थे तो हमें पता चलता था कि अब पहले वाला टाइम नहीं रहा है. अब एक्चुअली जो हमारा घर है उसकी कंडीशन वो नहीं है जो पहले के टाइम में थी. सो ऑल द टाइम दैट ऑल द गुड टाइम हैज़ गॉन. नाउ अनदर वे वॉज दैट देर वॉज नो मोर पॉकेट मनी एक्सेप्ट अ पेनी नाउ एंड देन टू द लिटल वंस. एंड नाउ इवन द चिल्ड्रन वर डिनाइड ऑफ देयर पॉकेट मनी. अर्लियर दे यूज टू गेट पॉकेट मनी, बट नाउ दे डू नॉट रिसीव द पॉकेट मनी एनी मोर. बस जो छोटे बच्चे हैं उनको एक या दो पेनी, जो वहाँ की वो है करेंसी है लंदन की, जैसे हमारे यहाँ होते हैं ना 1 रुपया 2 रुपया या 50 पैसे, तो वहाँ पे पेनीज चलते हैं, तो उनको एक दो पेनी मिल जाती थी. एंड द कार्पेट्स हैड होल्स इन देम. मतलब दीज आर ऑल साइंस दैट नाउ दे हैव बिकम पुअर. सो ऑल ओवर यू कैन सी पावर्टी. एंड वी गेव अप हैविंग द गार्डनर एक्सेप्ट फॉर द फ्रंट गार्डन. अर्लियर इन अर्लियर टाइम्स दे यूज टू हैव अ गार्डनर हु विल लुक आफ्टर द ऑल द गार्डन्स इन द हाउस, backyard and everything. But now they only can afford one gardener who looks after the front garden. And all the silver in the big oak chest went away to the shop to have the dents and scratches taken out of them, but never came back. और उनका जितना भी जो सिल्वरवेयर था, जो चांदी के बर्तन वगैरह जो थे उनके पास, जो कि बिग ओक चेस्ट में, मतलब एक बड़ी सी लकड़ी की अलमारी थी, उसमें जैसे शोकेस वगैरह में रखते हैं कटलरी जितनी होती है हमारी घरों में, तो उनका जितना सिल्वर वेयर था, जितने भी चांदी के बर्तन थे, वो धीरे धीरे करके शॉप में जाते थे. उनके फादर ये कह के ले जाते थे कि वो उसमें जो डेंट आ गए हैं या जो स्क्रैचेस आ गए हैं वो उनको ठीक करवाने जा रहे हैं, लेकिन वो कभी वापस नहीं आए. मतलब दैट मीन्स कि ही यूज़ टू सेल देम ऑफ, क्योंकि खर्चे इतने हैं घर के, टू मीट द एक्सपेंसेस ही यूज़ टू सेल ऑफ ऑल दो सिल्वर वेयर. देन वी स्टॉप गोइंग टू स्कूल. Now the father is very poor and he cannot afford the fees, school fees. So these children stopped going to school and father said we should go to a good school as soon as he could manage it and a holiday would do us all good. और वो कहते थे कि मैं जल्दी तुम्हें एक अच्छे स्कूल में भेजूँगा और अभी के लिए तुम्हारे लिए छुट्टी ही ठीक है. So you see it was time we looked for treasure. तो अब उन्होंने सोचा कि अब हम और क्या कर सकते हैं, हमें खजाना ढूंढना चाहिए, हमें कोई ट्रेजर ढूंढना चाहिए. वी मस्ट डू समथिंग सेड एलिस, बिकॉज द एक्सचेकर इज़ एम्प्टी. एक्सचेकर मीन्स द मनी बॉक्स और द पिगी बैंक दैट यू हैव एट योर होम्स. नाउ शी सजेस्ट दैट लेट अस लुक इनटू द एक्सचेकर. शी रैटल द मनी बॉक्स एज शी स्पोक. रैटल मीन्स शी शुक इट एंड इट रियली डिड रैटल. It made the sound as if there are some coins in it. Because we always keep the bad 6 pence in it for luck.
अब वो जो आवाज़ उसमें से आ रही थी वो सिर्फ एक खोटा सिक्का था, और वो जो आवाज़ आ रही थी वो उस खोटे सिक्के की थी जो वो हमेशा उस मनी बॉक्स में गुड लक के लिए रखते थे। यस बट वॉट शैल वी डू, सेड डिकी। इट्स सो, अब जो डिकी है वो कहता है लेकिन हम क्या कर सकते हैं। इट्स सो जॉली इजी टू से लेट्स डू समथिंग, मतलब बहुत आसान है ये कहना कि चलो कुछ करते हैं, लेट्स डू समथिंग। डिकी ऑलवेज वॉन्ट्स एवरीथिंग सेटल्ड एग्जैक्टली। फादर कॉल्स हिम द डेफिनेट आर्टिकल, और डिकी जो है उसको हमेशा हर चीज़ एग्जैक्टली पता होनी चाहिए। मतलब वो ऐसे अगर उसको बोले चलो कुछ करते हैं तो वो कहेगा क्या कुछ, मतलब उसको डेफिनेट पता होना चाहिए। ही वॉन्ट्स एवरी थिंग टू बी क्लियरली डिफाइंड। फादर कॉल्स हिम द डेफिनेट आर्टिकल, इसीलिए जो फादर थे वो उसे फॉन्डली डेफिनेट आर्टिकल बोलते थे। लेट्स रीड ऑल द बुक्स अगेन, वी शेल गेट लॉट्स ऑफ आइडियाज़ आउट ऑफ देम। इट वॉज नोएल हु सजेस्टेड दिस। अब नोएल जो है वन ऑफ द ट्विंस, वो कहते हैं कि चलो हम सारी बुक्स एक बार फिर से पढ़ते हैं और उन बुक्स में हमें बहुत सारे आइडियाज़ मिल जाएंगे। बट वी मेड हिम शट अप बिकॉज वी न्यू वेल इनफ ही ओनली वॉन्टेड टू गेट बैक टू हिज ओल्ड बुक्स। लेकिन बाकी सारे बच्चे उसको चुप करा देते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि नोएल को सिर्फ बुक्स पढ़ने का शौक है, एंड दैट इज़ वाई ही इज़ सजेस्टिंग दिस आइडिया। नाउ नोएल इज़ अ पोएट, ही सोल्ड सम ऑफ हिज पोएट्री वंस एंड इट वॉज प्रिंटेड। और नोएल जो है ही इज़ अ पोएट एंड ही लव्स रीडिंग बुक्स, और उसने एक बार अपनी पोएट्री को बेचा भी था और जो कि बाद में प्रिंट भी हुई थी, मतलब जो बुक की फॉर्म में छप के भी आई थी। बट दैट डज नॉट कम इन दिस पार्ट ऑफ द स्टोरी, लेकिन वो हम इस स्टोरी में नहीं उसके बारे में ज़्यादा कुछ डिस्कस करेंगे। देन डिकी सेड लुक हियर, विल बी क्वाइट क्वाइट फॉर 10 मिनट्स बाय द क्लॉक एंड ईच थिंक ऑफ सम वे टू फाइंड ट्रेजर। अब जो डिकी है वो कहता है कि ऐसा करते हैं कि हम 10 मिनट के लिए थोड़ा शांत हो जाते हैं और हम में से हर कोई जो है ट्रेजर को फाइंड करने के वेज के बारे में सोचेगा। एंड व्हेन वी हैव थॉट वील ट्राई ऑल द वेज वन आफ्टर द अदर बिगनिंग विद द एल्डेस्ट। और जब हम सोच लेंगे 10 मिनट के बाद, हम में से जो सबसे बड़ा है मतलब डोरा, उससे स्टार्ट करेंगे एंड वील डिस्कस ऑल द थॉट्स। आई शान बी एबल टू थिंक इन 10 मिनट्स, मेक इट हाफ एन आवर, सेड एचओ। द यंगेस्ट ब्रदर सेज दैट ही वॉन्ट बी एबल टू थिंक इट इन 10 मिनट्स, सो ही आस्क एवरी वन टू मेक इट हाफ एन आवर। वो कहता है कि मैं 10 मिनट में नहीं सोच सकता, मुझे कम से कम आधा घंटा चाहिए। नाउ हिज रियल नेम इज़ हॉरेस ऑक्टेवियस, बट वी कॉल हिम एचओ। अब वो शॉर्ट फॉर्म में या उसका निक नेम जो है वो एचओ उन्होंने रख रखा था बिकॉज ऑफ द एडवर्टीजमेंट। अब लंदन में एक सीरियल आता है, एक प्रोडक्ट आता है जो मॉर्निंग में आप ब्रेकफास्ट में खाते हैं, जैसे ओट्स, वैसे वहाँ पे एक हॉर्न्सबीज ओट्स के नाम से आता है प्रोडक्ट, और उसको शॉर्ट में एचओ बोलते हैं। इट वॉज नॉट सो वेरी लॉन्ग अगो दैट ही वॉज अफ्रेड टू पास द होर्डिंग वेयर इट सेज ईट एचओ इन बिग लेटर्स। और जब वो छोटा था तो जब भी वो एक बड़ा सा एक होर्डिंग होता है जिसके ऊपर लिखा रहता था वहाँ पे ईट एचओ, जब भी वो वहाँ से गुजरते थे तो वो डर जाता था उसको देख के, उसे लगता था ईट एचओ मीन्स कि उसको खा लो। नाउ आई रिमेंबर द क्रिसमस बिफोर द लास्ट, ही वोक इन द मिडल ऑफ द नाइट क्राइंग एंड हाउलिंग। मतलब लास्ट टू लास्ट क्रिसमस एक बार वो रात को एकदम बहुत ज़ोर से चिल्लाता हुआ रोता हुआ उठा। ही टोल्ड मी आफ्टरवर्ड ही हैड बीन ड्रीमिंग दैट दे रियली हैड कम टू ईट एचओ, कि उसको ये सपना आया, ही हैड अ नाइटमेयर दैट पीपल आर कमिंग टू ईट एचओ एंड इट कुडंट हैव बीन द सीरियल। और वो जो ओट्स खाते हैं ब्रेकफास्ट में वो सीरियल नहीं हो सकते, दे आर कमिंग टू ईट हिम इंस्टेड बिकॉज ही थिंक्स व्हेन यू कम टू थिंक ऑफ इट बिकॉज इट वॉज सो वेरी प्लेन एंड ही इज सेइंग दैट द सीरियल इज़ सो वेरी प्लेन एंड टेस्टलेस दैट पीपल आर कमिंग टू ईट हिम इंस्टेड एंड दे आर नॉट टॉकिंग अबाउट द सीरियल, दे आर टॉकिंग अबाउट हिम, सो दे आर कमिंग टू ईट हिम। वेल वी ऑल सैट क्वाइट एंड थॉट एंड थॉट। अब वो सारे जितने 6 बच्चे हैं दे आर सिटिंग क्वाइटली एंड थिंकिंग ऑफ द वेज हाउ टू सीक ट्रेजर बिकॉज दे वॉन्ट मनी रियली बैड एंड नाउ दे आर ऑल थिंकिंग दैट हाउ टू फाइंड आउट द ट्रेजर, हिडन ट्रेजर।
Okay, so this was the first half of the story. In the next video, we'll be reading the second half of the story. Here's your homework. You have to read the story, try and understand it. And if you find any problem, you can ask me in the WhatsApp group. And you have to underline all the difficult words in the story and write it in your rough notebook. And submit in your homework group by 5 o'clock tomorrow. Thank you for watching this video.